तो आपन को मो चैनल स्वागत। तो आज आम बोट आवेन्ता वार 1550 साउंड बार अनबॉक्सिंग करिया। तो चलते वीडियो को स्टार्ट करिया। तो अभी आम जानी ना बोट्र स्पीकर किसी हाइलाइटेड फीचर अच्छी जोटा कि तार बॉक्स पैकेज मेंशन अच्छी। तो कौन कौन तार फीचर देती जान ना। तो आप देखा देखते ब्लूटूथ वर्सन 5.0 101 वाट साउंड ऊफर विथ सब ऊफर अच्छी। देन स्लिक डिजाइन अच्छी एंड बहुत सारा मोड मिल जाऊँ मूवीज 3D 2.1 चैनल सिस्टम और रिमोट मिल जाऊँ एंड मल्टीपल कनेक्टिविटी ऑप्शन भी मिल जाऊँ लाइक ऑक्स ऑप्टिकल एंड HDMI ARC केबल मिल जाऊँ। टीवी सह आप इजिली कनेक्ट करी आप डॉल्बी साउंड मजा नहीं पारे। तो ये फाइनली टाइम आसी जाइए बोट्र साउंड बार को अनबॉक्सिंग कर। चलतु फटाफट बॉक्स टी अनबॉक्सिंग कर नवा। बहुत परिश्रम पर फाइनली आमर बोट्र साउंड बार ओपन हो जाइए। तो चलते देखी ना आप कौन कौन मिल जाऊँ। तो देखो आपड़ मिल जाऊँ तार सबवूफर जोटा कि आप साउंड बार सह आप वायरली कनेक्ट करा पड़ो। तो ये आपको यहाँ आपको पाखापाखि 60 वाट ऊफर मिल जाऊँ। तो यार मु चेक करी तो यार साउंड बहुत जबरदस्त क्वालिटी अच्छी। तो आपको केबल मिल जाऊँ जोटा आप कनेक्ट करेंगे साउंड बार रे। एवं यहाँ आप टोटाल वुडन फिनिश मिल जाऊँ पूरा स्लिक एंड पछपटे आपको बास ट्यूब मिल जाऊँ एवं तार डिजाइन मस्त अच्छे। तो आपन को आगे फाइबर डिजाइन रे बोट्र ब्रांडिंग सह आपको बढ़िया लुक सह मिल जाऊँ। तो चलते आम देखी ना तार किसी यूजर मैनुअल देती। तो कौन कौन अच्छी तो चलतु पूरा डिटेल देखी ना। तो ये आप मिल जाऊँ आप देखिए वाल स्टिक माउंट करने किसी स्टिकर मिल जाऊँ। देन आप मिल जाऊँ तार यूजर वारंटी आप गोटे वर्ष वारंटी मिल जाऊँ तार कुछ मैनुअल कार्ड। तो आपको मिल जाऊँ किसी बोट्र स्टिकरिंग और तार यूजर मैनुअल तो केमती आप यूज करेंगे। तो ये आप सब लिखा अच्छी। देन आपको मिल जाऊँ बोट्र एक रिमोट जो कि देखिए आपको प्रीमियम लुक रे आपको टच दूँ टोटाल ब्लूटूथ ही आसूँ। देन आपको 2टा बैटेरी मिल जाऊँ यूज करने। देन आप देखिए आपको किसी स्क्रू मिल जाऊँ वाल माउंट। देन आपको 3.5 mm जैक मिल जाऊँ जोड़ा टीवी आप इजिली कनेक्ट करेंगे। तो ये टाइम आसी बोट्र साउंड बार को देखिए। तो चलतु देखा केमती साउंड बार अच्छी। तो आप देखिपे यहाँ अच्छे आपको मेटल और वुड फिनिश आप मिल जाऊँ ग्लसी ब्लैक फिनिश अच्छी। आगर साइड आपको एक मेटल जाली मिल जाऊँ बैक साइड आपको एकदम प्लास्टिक किसी व्हील क्वालिटी मिल जाऊँ विथ वुड फिनिश। एवं आप प्रीमियम लुक दूसरी आगे आपको बोट्र ब्रांडिंग मिल जाऊँ मझे कि ना। तो तले बंद आप छोट डिस्प्ले गोटे मिल जाऊँ। तो चलतु जानी ना ए बोट्र किसी पोर्ट्स विषय जोटा कि आपको पछ साइड मिल जाइए। तो आप देखिए तो आप बाँ पटे आपर किसी पोर्ट मिल जाऊँ स्विच मिल जाऊँ लाइक वॉल्यूम अप एंड डाउन एंड ऑन ऑफ बटन मिल जाऊँ। आप USB लगाइए पछपटा साइड रे आप USB पिन सॉकेट दे देछि। पछपटे देखिए जब आप तार किसी कनेक्टिविटी ऑप्शन देछि। तो आप देखिए आप मिल गोटे HDMI केबल ऑप्टिकल केबल और 3.5 mm जैक लगाइए ऑप्शन सब मिल जाऊँ। देन आपको आरपट साइड में देखिए ये आपको मिल जाऊँ सब ऊपर कनेक्ट करने जोटा एक्सट्रा जोटा देछि। तो तार पिन आप ये कनेक्ट करेंगे।
एवं साइड आप वाल माउंट दुटा ऑप्शन देछि जोटा आप वाल रे माउंट करि परिबे। तो बर्तमान में टाइम आसी जाइए बोर्ड रो साउंड बार को सेटअप करने। तो चलते फटाफट कनेक्ट करके आपको साउंड क्वालिटी देवी जे आप तार साउंड क्वालिटी केमती आसुची। तो मैं टेस्ट करी तो बास क्वालिटी मोस्ट सब बेस्ट आसुची। देखो तार एटा सबवूफर पिन आछे जोटा आप बोर्ड रो साउंड बार पछोटे कनेक्ट करि परिबे। तो आप पछोटे सॉकेट मिल जाउची। फाइनली कनेक्ट हो गला। तो ये रिमोट रे बैटरी यूज करी जस्ट एंजॉय करिया म्यूजिक को। तो यहाँ फाइनली मो मोबाइल रे ब्लूटूथ सह कनेक्ट कर देछि। तो आपन एटा देखि पड़थि आपन को ता मॉडल नंबर बोट 1550। तो चलंतु ए तार साउंड टेस्ट करिनबा। तो आपन को रिमोट रे बास एंड ट्रेवल कंट्रोल पे आपन को इंडिविजुअल ऑप्शन मिल जाउछि जो थरे आपन साउंड को इनक्रीज एंड डिक्रीज कर परिबे। दिनारे देखुची मो ड्रीम पटेइबा को लगाए कि पतुन काई तो बेबी पकोची के तेजस्वी देखिनी जियो तो बड़ी कली का देनु तू जाई भोलरे पदे होन कथा दयार देते गाई उड़ुची ओ बाबरे लागुची जेई ब्रजमती ओ रंगमती झुरुची दिन राति बुझी पारुनु केरिती ओ रंगमती। तो ये जान ना यार प्राइस। तो यहाँ एक्चुअली प्राइस रोचे 9000 किंतु आपको फ्लिपकार्ट ऑफर रे आपको 5500 और किसी क्रेडिट कार्ड यूज कला आपको 5000 टଙ୍କା मिल जाव। तो यहाँ आपको इजिली परचेस करेंगे। आपको बोर्ड रो साउंड बार क्वालिटी केमती साउंड क्वालिटी केमती लगे मतलब निश्चय कमेंट सेक्शन में कमेंट कर जनातु। एवं यहीटार परचेस कर लिंक मुझे मोर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देदेछि। एवं आउ किसी इनफॉरमेशन मत आप कमेंट करेंगे। और आपको वीडियो भल लगे लाइक करदे और सब्सक्राइब करना चैनल को सब्सक्राइब करने सहित बेल आइकन को ऑल देवे वीडियोटी को शेयर करदे।